हाय गाइस, वेलकम बैक टू टेक्नॉक सिटी। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस ग्लिच को फिक्स करने सिखाऊंगा। तो आप देख सकते हैं गन का साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा, टीडीएम में बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहा है। तो आज की इस वीडियो में इसी को फिक्स करते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको आना है अपनी होम स्क्रीन पर और आपको सबसे पहले अपने पबजी अकाउंट से BGMI अकाउंट से लॉग आउट करना है। तो सेटिंग्स में जाइए, नीचे लेफ्ट साइड लॉग आउट बटन होगा, क्लिक कीजिए लॉग आउट ऑल डिवाइसेस या फिर अपने करंट डिवाइस से लॉग आउट कर लीजिए। फिर इसके बाद आपको इधर एक रिपेयर बटन मिलेगा। रिपेयर बटन पर क्लिक कर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा डोमिनेशन, TDM, अरीना और लाइब्रेरी, क्योंकि जो भी आप खेलते हैं TDM, गन गेम और सारे मैप सेलेक्ट कर आपको नीचे सबसे जाकर वापस से आपको रिपेयर रिसोर्सेज पर क्लिक कर ओके क्लिक करना पड़ेगा। फिर आपकी स्क्रीन पर एक पॉपअप आएगा कि आप रिपेयर करना चाहेंगे, तो फिर आपका गेम क्लोज होगा। क्लाइंट रिपेयर्ड, प्लीज़ रीस्टार्ट द गेम। रीस्टार्ट करने के बाद आपको आपका गेम वापस से ओपन होगा। ओपन होने के बाद आपको लॉगिन कर आपके मैप्स वापस से डाउनलोड करना पड़ेगा। छोटा सा अपडेट मांगेगा क्योंकि आपने आप सारे मैप्स को रिपेयर कर दिया है, तो उनको वापस से जो फिक्स है उनका या फिर जो लास्ट वर्किंग जो अपडेट था उनका, वो वापस से इंस्टॉल कर देगा। फिर उसके बाद आपका गेम ओपन होगा। गेम ओपन होने के बाद आपको ठीक से अपने जो भी अकाउंट आपका लॉगिन था उसमें लॉगिन कर सारे मैप्स को डाउनलोड करना पड़ेगा। जो TDM के सारे थे वो सारे जा चुके होंगे, वापस से डाउनलोड कर लीजिए। और क्लासिक में आपको बस बताएगा, तो बस उनको डाउनलोड कर लीजिए। तो मैंने इधर फास्ट फॉरवर्ड किया है क्योंकि बहुत टाइम लिया। फिर उसके बाद अब आप देखिए गेम का तो बहुत ही क्लियर गेम साउंड आ रहा है और गन के सारे साउंड आ रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर आपका इशू फिक्स हो गया तो लाइक कीजिए और कमेंट में बताइए कि लेजिट है कि नहीं। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर ट्यूनिंग इन। गुड बाय।